बच्चों में सर्दी खांसी के घरेलू उपचार। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो आज हम बात करने वाले हैं बच्चों को होने वाली सर्दी खांसी के बारे में। किसी भी पेरेंट के लिए अपने बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम में मतलब बच्चे का नाक बंद हो जाता है, इस सिचुएशन में देखना बहुत अनकंफर्टेबल हो जाता है। और बच्चों को सर्दी खांसी होना एक आम बात है, खासकर नवजात जो बच्चे होते हैं उनको ये होना ये एक नेचुरल प्रोसेस है, क्योंकि जैसे ही मौसम बदलता है बच्चों को सर्दी खांसी होती ही रहती है। जैसे ही मौसम बदलने लगता है बच्चों में सर्दी खांसी होना एक आम सी बात है। और इसे हम ज़्यादा दिन तक लापरवाही नहीं रख सकते इसमें, क्योंकि अगर हम इसमें लापरवाही बरतते हैं तो ये बच्चे के लिए खतरनाक भी हो सकता है। तो आइए जानते हैं कि सर्दी और खांसी के लिए हम क्या क्या घरेलू उपचार कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले आता है भाप यानी स्टीम। बच्चे को अगर सर्दी है खांसी है, उसका नाक बंद है या छाती जमी है, तो उसको भाप देना सबसे बेहतर विकल्प रहता है। क्योंकि डॉक्टर्स भी यही बोलते हैं कि आप बच्चे को जितना भाप दोगे दवाई से ज़्यादा अच्छा रहता है कि आप बच्चे को भाप दो, स्टीम दो। उससे जो है उसका नाक खुल जाता है, उसकी छाती भी खुल जाती है। तो आपको क्या करना है, सिंपल एक पतीले में पानी गर्म करना है और खुद बच्चे को लेकर बैठना है किसी तौलिए या कंबल से ढक करके, और उस भाप को लेना है। ऐसा आप सुबह के टाइम कीजिए, शाम के टाइम दिन में 2 बार आप बच्चे को अपने भाप दीजिए, या आप न्यूबिलाइज़र जो मार्केट में आते हैं स्टीम देने के लिए, आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। उसमें बस ये रहता है कि आपको बच्चे को गर्म लगने का खतरा नहीं रहता, कि बच्चे को कहीं एकदम से कहीं से गर्म ना लग जाए। दूसरा तरीका है शहद। शहद आपकी गले की खराश को शांत करने के लिए बहुत अच्छा रहता है। हमने पुराने अपने देखे हैं बुजुर्ग हमारे, वो भी यही काम करते थे। मेरी सास, हम लोग खुद यही करते हैं। काले मिर्च को पीसते हैं, उसमें शहद को मिक्स करते हैं और वो बच्चे को थोड़ा थोड़ा चटाते हैं। इससे जो है बच्चे को बहुत राहत मिलती है, खराश कम रहती है। तीसरा तरीका है अजवाइन। अजवाइन और तुलसी के पत्तों का काढ़ा बनाएं, उसको अच्छे से उबालें, पकाएं और उस पानी को, उस काढ़े को आप बच्चे को पिलाएं। उससे भी बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। इसके बाद चौथा तरीका आता है मालिश। अगर आपका बेबी बहुत छोटा है, वो अभी 6 महीने से छोटा है, तो आप उसकी मालिश कीजिए। दिन में उसकी 2-3 बार मालिश कीजिए। उसकी छाती, पीठ पर अच्छे से मालिश कीजिए, विक्स उसको अच्छे से लगाइए। तो इससे भी बच्चे को जो है वो आराम मिलेगा और इससे बच्चा बहुत कंफर्टेबल हो जाता है, बच्चे को आराम से नींद आती है। मालिश मतलब छोटे बच्चों के लिए मालिश तो एक दवाई की तरह ही काम करता है। और पांचवा तरीका है हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध हम सबको पता है। हल्दी वाला दूध, हल्दी वैसे ही एंटीसेप्टिक होती है। हम कहीं हमें चोट लगती है तो हमारी मम्मी फटाफट आती थी और हमको हल्दी लगा देती थी, या कभी चोट लगती है तो हल्दी वाला दूध देते हैं। ऐसे ही सर्दी खांसी में जो है वो हल्दी वाला दूध बेस्ट रहता है। इससे जो है हमारी बॉडी में रेशा नहीं बनता है, ये एंटीबायोटिक का भी काम करता है। तो आप हल्दी वाला दूध भी अपने बच्चे को पिला सकते हैं। लेकिन अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है, वो दूध नहीं पी सकता है, बच्चा 6 महीने से छोटा है, तो आप उसको भाप दे सकते हैं, आप बच्चे की मालिश कर सकते हैं। और थर्ड, आप बच्चे को जो है वो अजवाइन बारीक पीस करके, बिल्कुल बारीक, उसको शहद में मिक्स करके आप वो भी उसको चटा सकते हो। और एक बहुत ज़रूरी बात, अगर आपको इन सभी नुस्खों से आराम नहीं मिलता है तो प्लीज़ लापरवाही ना बरतें, फटाफट से अपने डॉक्टर के पास जाएं, अपने डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि ज़्यादा दिन तक सर्दी खांसी रहना बच्चे के लिए ठीक नहीं रहता है। तो ये थे आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको इन नुस्खों से आराम मिलता है, नहीं मिलता है, वो भी बताइएगा। या आपके यहाँ कुछ कोई और नुस्खा कोई ट्राई आप करते हो, वो भी आप मुझे बताइएगा, क्योंकि मेरे भी बच्चे छोटे हैं तो मुझे भी वो फ़ायदेमंद रहेगा। और आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।